दिल्ली में 2 आतंकी पकड़े जाने से सीतामढ़ी जिले में हाई अलर्ट। आज सीतामढ़ी जंक्शन पर रेलवे पुलिस द्वारा पूरे दल बल के साथ रेलवे पुलिस अध्यक्ष अनीता कुमारी ने रेलवे स्टेशन के करीब 1 किलोमीटर दूरी पर स्थित भवदेवपुर गांव स्थित रेल ट्रैक की गहन जांच करती दिखी। साथ ही उसके बाद स्टेशन परिसर में भी यात्रियों के पोटली और बैग की संज्ञान से जांच पड़ताल की गई। इस मौके पर रेलवे अध्यक्ष अनीता कुमारी ने कहा, रेलवे पुलिस अधिकारी के निर्देश पर गहन जांच अभियान चलाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि स्टेशन की सुरक्षा के लिए संदिग्ध व्यक्ति पर नजर रखने के लिए स्टेशन के परिसर और स्टेशन के बाहर सीसीटीवी कैमरा लगाए गए हैं। कुल 30 कैमरा लगाए गए हैं, जहां सभी कार्यशील कैमरा है। बताते चले कि दिल्ली में 2 आतंकी पकड़े गए हैं, जिसका तार पाकिस्तान के ISI एजेंट होने की संभावना जताई जा रही है, जिसके मद्देनजर रेल मंडल सुरक्षा आयुक्त ने समस्तीपुर, दरभंगा, सीतामढ़ी, सुपौल, मोतिहारी, मधुबनी, बेगूसराय, सहरसा, मधेपुरा सहित बिहार के जिले के रेल SP को अलर्ट जारी किया गया है, जिसमें रेलवे स्टेशन सहित रेल ट्रैक, पुल, पुलिया की विशेष सुरक्षा बढ़ाने की निर्देश दिया गया है, जिसको लेकर सीतामढ़ी जिले की रेल पुलिस पूरे अलर्ट पर है। जिसकी पुष्टि करते हुए रेल अध्यक्ष अनीता कुमारी ने बताया कि ऊपर के बड़े रेल पुलिस अधिकारी ने निर्देश पर आज गहन जांच अभियान चलाया जा रहा है। ठीक है, अगर कोई संदिग्ध व्यक्ति जैसे कोई सूचना मिलता है कि आपराधिक भागा है, अगर कोई क्राइम करके जैसे मोबाइल है, जो भी हो POBP के संबंध में, उसका CCTV से फुटेज निकाला जाता है और उसका पहचान किया जाता है। आपका परिचय? रेलवे स्टेशन पर कितने CCTV लगाए गए? 30 है। 30 कितने काम कर रहे हैं?